बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसी हैं आप सब? ठीक है मेरी बेटियां, मेरी माएँ बहनें। आज मैं जो आपके लिए लेके आई हूँ रेसिपी बहुत ज़बरदस्त है, बहुत यूनिक है। आज आपको पता है कि वेदर चेंज हो रहा है, जिसकी वजह से हर घर में कफ़ है और फ्लू है, और ये बहुत ज़बरदस्त बना रही मैं। ये मैंने छोटा सा टुकड़ा लिया था अदरक का, और मैंने देखे इस शक्ल में काट लिए, छोटे छोटे क्यूब्स बना लिए हैं। उसके साथ ये देखें मैंने 4 अदद लौंग ली हैं। लौंग का आपको पता है बहुत फ़ायदे हैं, ये गर्म होते हैं थोड़े, और ये ना पीने में, जैसे जब हम इसको काए या चाय में डालते हैं, अगर फ्लू आओ तो ये सांस लेने में आसानी पैदा करता है। ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। और ये देखें छोटा सा मैंने टुकड़ा दालचीनी का लिया है। और ये देखें एक चीज़ जो मैं ऐड करने जा रही हूँ, मेरे पास इस टाइम जो घर में मलट्ठी का पाउडर ही था, वो स्टिक नहीं थी, मैंने वो ले आऊँगी। लेकिन ये आप मलट्ठी का पाउडर भी यूज़ कर सकती हैं, स्टिक भी यूज़ कर सकती हैं। अगर आपके पास मलट्ठी के वो स्टिक्स हैं तो वो 3 से 4 अदद डालें, अगर नहीं है तो कोई मसला नहीं। ये आपने ये पाउडर से भी आप यूज़ कर सकती हैं। 1 स्पून ले लें पाउडर, ठीक है। देखिए माशाल्लाह आपने 2 अदद कप डालने पानी के इसके अंदर। आपने 2 कप शामिल करने हैं पानी के। ये देखिए माशाल्लाह ये पक के 1 कप रेडी हो जाएगा। और इसके अंदर हम जो मैंने आपको चीज़ें बताई हैं वो ऐड करनी है। ये देखें अदरक है, लौंग जा रहे हैं, और दालचीनी है, और ये देखें ये मैं इसका पाउडर ऐड कर रही हूँ मलट्ठी का। इसको मिक्स कर लें अच्छी तरह। ये पक के बहुत ज़बरदस्त रेडी होगा, और आपकी जो नोज़ बंद है वो खुल जाएगी, आपको पीने से पता चल जाएगा। ये आप ज़रूर डेली इस्तेमाल करें। इसके साथ आपका नज़ला, ज़ुकाम, खांसी बहुत सुकून होगा पी के ना आपको। ये पक रहा है ना, इसको कुक होने दें। ये देखें माशाल्लाह पक रहा है। इसका कलर देखें माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त है, और इसकी खुशबू इतनी ज़बरदस्त, बहुत प्यारी मीठी मीठी खुशबू आ रही है इसकी। इसका टेस्ट बहुत अच्छा है, और इसके फ़ायदे भी बहुत ज़्यादा हैं। आपको खांसी हो रही है या सर दर्द हो रहा है, फ्लू है, सांस बंद हो रहा है फ्लू की वजह से, ये आपका ये पीने से बहुत मसला हल हो जाएगा एक ही बार पीने से। देखिए माशाल्लाह पक के रेडी हो गए। ये देखें ये 2 कप मैंने बनाए थे, और इसको हम अब कप में ऐड करेंगे। हाँ जी, ये देखें इस तरह आप ऐड करें कप में। बहुत मज़े की खुशबू आ रही है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, लाइक कर दिया करें, और लाइकन का बटन दबा दिया करें। आप भी ज़रूर इसको ट्राई करें, और ट्राई करने के बाद मुझे लाजमी कमेंट में बताएं। ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। देखिए माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त इसकी लुक है। ये देखें बहुत मज़े का बना है, बहुत मज़े का। आप मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।